गुड मॉर्निंग गाइस। और आज एक और ब्लॉग में आपका स्वागत है। मैं हूँ सिद्धार्थ। आज हम चलेंगे फिर से दुबई घूमने के लिए। वैसे भी टाइम हो रहा है 6:02 और आज का दिन है सोमवार। इट्स मंडे। या इट्स मंडे। सो ब्लॉग स्टार्ट करेंगे। मॉर्निंग 6 o'clock कैसा दिखता है दुबई देखेंगे। वैसे तो सिमिलर ही दिखेगा, बट फिर भी हम चलेंगे मॉर्निंग वॉक फर्स्ट टाइम इन दिस ब्लॉग। एंड मैं एक और चीज़ करने वाला हूँ, मैं डेली ब्लॉग स्टार्ट करने वाला हूँ। अगर आपको पसंद आता है तो कमेंट में ज़रूर बताना। लेट्स गो। सो हम निकलते हैं मॉर्निंग वॉक के लिए विथ फुल सेफ्टी। मास्क पहनेंगे, ठीक है। और मॉर्निंग वॉक के साथ साथ थोड़ा पेट पूजा भी करेंगे, क्योंकि बहुत भूख लगी है सही में। और पूरी रात नींद नहीं आई है तो पूरी रात जागना पड़ा है। सो देखते हैं नीचे क्या अवेलेबल होता है, और उसी के साथ हम ये व्लॉग स्टार्ट करते हैं हमारे स्टाइल में। सो हेलो व्यूवर्स, गेट इन टच विद सिद्धार्थ। सो लेट्स गो। Audio Jungle. खुदी में जिसे गुनगुनाता रहा, हर किसी से जिसे मैं छुपाता रहा, खुदी में जिसे गुनगुनाता Audio Jungle. मैंने तन्हा कभी जो लिखी थी वही शायरी बन गई हो। सो हम जा रहे हैं, पर बहुत ही आराम से जाना पड़ेगा। यहाँ सब लोग अभी सो रहे हैं। जो मेरी रूह को चैन दे, प्यार दे, वो खुशी। लेट्स वेट फॉर द लिफ्ट। और ये लिफ्ट भी आ चुकी है। लेट्स गो। से बाय। मॉर्निंग बहुत ही शांत है, इसलिए बहुत आवाज़ होती है। सब जगह से धीरे धीरे निकलना पड़ता है। सो हियर वी गो गाइस। वैसे तो मॉर्निंग बहुत ही स्वीट है और टेम्परेचर भी अभी थोड़ा नॉर्मल है। वैसे तो 35 डिग्री रहता है दुबई में, बट अभी नॉर्मल है टेम्परेचर, क्योंकि विंटर सीज़न स्टार्ट हो रहा है इसलिए। और उसी के साथ थोड़ा वॉक करेंगे, फिर थोड़ा नाश्ता करेंगे, क्योंकि भूख लगी है। बहुत ही ज़ोरदार भूख लगी है। बट आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको क्या चीज़ पसंद है। हम अगले ब्लॉग में वो खाने जाएंगे ऑब्वियसली। ओके, एंड दिस इज़ द प्लेस वेयर वी ईट गाइज। थोड़ा वॉक करने के बाद आते हैं, उसके बाद खाने जाएंगे। एंड रास्ता केयरफुली क्रॉस कीजिएगा। तो यहाँ पे वॉक करने के लिए बहुत ही अच्छी जगह है वैसे तो। लुक एट दिस टावर गाइस। यहाँ के नज़ारे तो आप देख ही रहे हैं। इट्स दिस बर्ड दुबई। है गाइस, ये भी बताना चाहूँगा यहाँ का कंस्ट्रक्शन बहुत ही औसम है। आप देख सकते हैं यहाँ का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, और गड्ढे तो यहाँ पे भी खोद के रखे हैं एज ऑन गुजरात। वैसे हम बहुत चल चुके हैं अभी तक। सो गाइस, ये यहाँ का बस स्टैंड है। आपको भी देख के लग रहा होगा कि ये बस स्टॉप। हाँ, यहाँ पे दुबई में बस स्टॉप में भी एसी है। आप यहाँ पे आराम से अंदर जाके वेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप वेटिंग एरिया है, यहाँ पे आप आराम से बैठ के वेट कर सकते हैं, क्योंकि बाहर बहुत ही धूप होती है, इसलिए बस स्टॉप में भी एसी रखा हुआ है। और कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस जो आपको यहाँ फॉलो करना होता है,
और ये यहाँ का दुबई का मैप है। रूट यहाँ पे वैसे दो टाइप की लाइंस चलती है, एक रेड लाइन है एंड एक ग्रीन लाइन है, ठीक है। और भी मैं बताऊंगा दुबई के बारे में, बट इस वीडियो में इतना ही। और यहाँ से हम चलते हैं आगे ब्रेकफास्ट करने के लिए। और ऑर्डर तो हो गया है, कॉफ़ी विथ ब्रेड ऑमलेट। वैसे यहाँ पे आपको ये चीज़ 6 दिराम में पड़ती है, 2 दिराम की कॉफ़ी प्लस ब्रेड ऑमलेट 4 दिराम का, इसलिए ओवरऑल 6 दिराम। सो अब हम वेट कर आती है